رسول کے اہل بیت تاریخ عالم و آدم کی مظلوم ترین شخصیتیں ہیں، ان پر ہر زمانے میں ظلم ہوئے، ناانصافیاں ہوئیں، ان کو شہید کیا گیا، اور کربلا کے واقعے کو دنیا کا کون انسان ایسا ہے جو نہیں جانتا، معصوم عالم سے لے کے گیارہویں امام تک ہر ایک ظلم امت کا شکار رہا، لیکن یہ تمام وہ مظالم تھے جو ہمارے اس دنیا میں آنے سے پہلے ہوئے، ہم ان مظالم پر آنسو تو بہا سکتے ہیں، ماتم تو کر سکتے ہیں، لیکن ہم تاریخ کے پہیے کو الٹا نہیں گھما سکتے، اور ہمارے بس میں یہ بات نہیں ہے کہ جو کچھ ہو چکا ہم اس کو بدل دیں یا اس کے اندر کوئی تبدیلی یا ترمیم کر دیں، لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج کی اس دنیا میں جو اپنے کو امن و انصاف کا پجاری کہتی ہے، جہاں انسانی حقوق کی آواز اٹھائی جاتی ہے، جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ عوام کی آواز کو بالادستی حاصل ہے، اور جہاں انسان تو انسان ایسی تنظیمیں ہیں جو جانوروں اور درختوں پر بھی ظلم و زیادتی ہوتے نہیں دیکھ سکتی، اسی دور میں اور اسی زمانے میں اہل بیت پر ظلم کا سلسلہ اسی طرح جاری ہے، چنانچہ ہمارے عہد کی سب سے دلخراش حقیقت یہ ہے کہ جنت البقیع میں رسول کی صاحبزادی جناب فاطمہ زہرا، ہمارے دوسرے امام امام حسن، ہمارے چوتھے امام امام زین العابدین، ہمارے پانچویں امام امام محمد باقر، اور ہمارے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہم الصلاۃ والسلام، ان سب کے قبور بے سایہ ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کی قبروں کا کبھی سایہ نہ تھا، ایسا نہیں ہے کہ ان کی قبروں کا کبھی کوئی تعمیر نہ تھی، ان کی قبروں تعمیر 20ویں صدی کے شروع تک رہی ہے، جو لوگ حج کو جاتے تھے، جو لوگ زیارت قبر رسول کو جاتے تھے، وہ لوگ عقیدت میں اور محبت میں رسول کی بیٹی، رسول کے نواسے اور رسول کی پاک اولادوں کی قبور پر جا کر اپنے عقیدت کے پھول نچھاور کرتے تھے، مگر تاریخ میں ایک انقلاب آیا اور حجاز میں شریف مکہ کا اقتدار ختم ہوا، گریٹر ترکی کی حکومت کو زوال آیا اور ترکی ٹکڑوں میں بٹ گیا۔ اس وقت انگریزوں کی سازش سے آل سعود کو حجاز کا حکمران بنایا گیا، یہ مذہبی دیوانے ہمیشہ سے شدت پسند ہیں، ہمیشہ سے انتہا پسند ہیں، ان کے مذہب میں ٹالرنس نام کی کوئی چیز نہیں ہے، ان کے اسلام میں دوسروں کے جذبات کے احترام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ انہوں نے اقتدار میں آنے کے بعد پہلا کام جو کیا وہ مذہب کا نام لے کر رسول کی بیٹی، رسول کے نواسے اور دیگر عامہ بقی کے قبور مبارک کے اوپر جو قبے تعمیر تھے ان کو گرا دیا، اور اس وقت سے لے کے آج تک وہ قبریں بے سایہ ہیں، وہاں پر لوگوں کو جانے کی اجازت نہیں ہے، وہاں پر لوگوں کو قبروں کو مس کرنے کی اجازت نہیں ہے، رسول کے روضے کے پاس بھی ایسے سپاہی موجود رہتے ہیں جو قبر رسول کی جالی کو اگر کوئی بوسا دے تو اس کو تازیانوں سے اذیت دیتے ہیں، اور جنت البقیع میں بھی حکومت کے ایسے نمائندے موجود رہتے ہیں جو کسی عقیدت مند کو تازیانوں سے اذیت دیتے ہیں،
किसी को गिरफ्तार करते हैं, किसी के साथ बदसलूकी करते हैं, और इसके अंदर ज्यादातर वो लोग होते हैं जो दूसरे मुल्कों से आए हुए होते हैं। बड़े अफसोस की बात है कि किसी मुल्क में गैर मुल्कियों के साथ तशद्दुद और जुल्म जायज नहीं है, लेकिन सऊदी अरब को न बैन अल-अक़वामी आदाब का पास है, न ह्यूमन राइट्स का ख्याल है, न इंसानों की दिलादारी से कोई दिलचस्पी है कि कितने इंसानों की दिलादारी हो रही है। वो अपने चंद उन मुफ्तियों के इशारों पर नाचते रहते हैं जो अपने सिवा हर एक को काफिर समझते हैं और हर एक को बेदीन समझते हैं। सन 1926 में इन मुबारक खबरों को बेसाया और बेचराग कर दिया गया, और उस वक्त से आज तक इन खबरों पर न कोई साया है न कोई चराग जलाने वाला है। जाहिरों को कोड़े मार मार के दूर रखा जाता है, औरतों को जाने की इजाजत नहीं है, और उन पर हर तरह का जुल्म तशद्दुद जायज समझा जाता है, और ये सब कुछ उस मुल्क में हो रहा है जो अपने को हरमैन शरीफैन का मुतवल्ली कहते हैं, मुहाफिज कहते हैं, कस्टोडियन ऑफ होली श्राइन्स अपने को बताते हैं, और उसके बाद इस तरीके के अनहोली काम आलम इस्लाम के साथ करते रहते हैं। हम अक्सर ये सोचते हैं कि हम ज्यारतों में और दुआओं में तो पढ़ते हैं कि मौला अगर हम आपके साथ होते तो हम भी आपकी नुसरत में जामे शहादत ही थे। ठीक है, हम उस वक्त नहीं थे, हमने नुसरत हुसैन में जान देने का शर्फ नहीं पाया, लेकिन आज इस जमाने में हम मौजूद हैं जब बकी की खबरें बेसाया हैं और रसूल की बेटी, रसूल के नवासे और रसूल के अहले बैत की खबरों का चराग नहीं है। हम अगर कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम इस जुल्म के खिलाफ एहतजाज तो कर ही सकते हैं, प्रोटेस्ट तो कर ही सकते हैं, अपनी आवाज तो बुलंद कर ही सकते हैं, और दुनिया के रहने वाले मुख्तलिफ इंसानों को ये बात तो बता ही सकते हैं कि सऊदी अरब की हुकूमत किस तरीके से इंसानों के हकूक को पामाल कर रही है और दुनिया के करोड़ों इंसानों की अपने इस नापसंदीदा अमल की वजह से दिलाजारी कर रही है। ये बात हर जमाने में सन 1926 से आज तक रही कि लोग इस जुल्म के खिलाफ एहतजाज करते रहे, लेकिन अब शिकागो में अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे उठे हैं जिन्होंने इस एहतजाज को वर्ल्ड वाइड मुनज़्ज़म करने की कोशिश की है। ये बहुत अच्छी बात है और ये बड़ा मुस्तहसन इकदाम है, इसकी जितनी तारीफ की जाए कम है। मैं तमाम मुहिब्बान अहले बैत से, चाहे वो दुनिया के किसी गोशे में हो, किसी मुल्क में हो, इस बात की गुजारिश करूंगा कि वो इस जुल्म के खिलाफ खामोश न बैठे, इसलिए कि जुल्म के खिलाफ खामोशी जुल्म पर रजामंदी की अलामत समझी जाती है। लिहाजा कम से कम हम इतना तो कर ही सकते हैं कि जुल्म के खिलाफ हर साल अपना प्रोटेस्ट जो है वो जारी रखें और अपनी आवाज उठाते रहें। दुनिया में जहां जहां भी मुहिब्बान अहले बैत हैं, जिन जिन मुल्कों में शियों के ऑर्गेनाइजेशंस हैं,
जिन जिन जगहों पर शियों की तंजीमें हैं, जहां जहां पर अंजुमने हैं, जहां जहां के ऊपर इमाम बारगाहें हैं, जहां जहां पर ऐसे सेंटर हैं जिनमें मोमिनीन जमा होते हैं, मजालिस होते हैं और मजहबी तकरीबात होती हैं, रिलीजियस एक्टिविटीज होती हैं, उन सब से मेरी गुजारिश है कि वो साल में एक दिन मुकर्रर करें। और मैंने शिकागो के मोमिनीन से भी ये गुजारिश की है कि आठ शव्वाल या आठ शव्वाल के आसपास का कोई दिन मुकर्रर करके उसको यौम जन्नतुल बकी करार दें और यौम जन्नतुल बकी करार दे के उस दिन वो सारी दुनिया में जहां भी हैं अगर डिमॉन्स्ट्रेशन कर सकते हैं, अगर जुलूस निकाल सकते हैं, अगर सऊदी सफारत खाने के सामने डिमॉन्स्ट्रेशन कर सकते हैं तो वहां जाएं, अगर वो उस तरह का डिमॉन्स्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं तो किसी पब्लिक प्लेस पर रैली करें और इस जुल्म के खिलाफ प्रोटेस्ट करें या इज्तिमा करें, कहीं गैदरिंग करें और उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करें। यह भी नहीं हो सकता तो अपने सेंटर में, अपनी इमाम बारगाह में, अपने ठिकाने पर जलसा करें और जलसे में इस जुल्म के खिलाफ न सिर्फ ये कि तजवीज मंजूर करें बल्कि ज्यादा से ज्यादा अखबारी नुमाइंदों को भी दावत दें और जो कुछ उनकी इसके खिलाफ तजवीजें हों उसको प्रेस में भेजें, फिर सऊदी हुकूमत को खतूत के जरिए से, एहतजाजी टेलीग्राम्स के जरिए से अपने एहतजाज को उन तक पहुंचाएं और जिस मुल्क में भी रहते हैं उस मुल्क की हुकूमत से भी कहें कि आप इस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाएं और आपके मुल्क में बसने वाले आपके शहरी इस जुल्म से दुखी हैं, गमजदा हैं, डिजिक्टेड हैं, अफसोस में हैं, लिहाजा आप भी अपने असरात इस्तेमाल करते हुए और अपनी सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए सऊदी गवर्नमेंट से इस बात की अपील करें, बाकायदा मुतालिबा करें कि वो इस जुल्म को बंद करे और उन मुकद्दस कब्रों पर तामीर की इजाजत दे। इसलिए कि मजहबी इंतहा पसंदी सिर्फ लफ्जों से कंडम की जाती है लेकिन उसके खिलाफ कोई अमली इकदाम नहीं उठाया जाता। आज की दुनिया में जहां सारी दुनिया के संजीदा और माकूल इंसान मजहबी इंतहा पसंदी, तशद्दुद, वायलेंस और ताकत के इस्तेमाल और इंसानों पर जुल्म करने के खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे हैं और बुनियाद परस्ती और फंडामेंटलिज्म को कंडम कर रहे हैं, ऐसे आलम में इंसानी हुकूक के खिलाफ जो सऊदी अरब वर्दी कर रहा है, इंसानी हुकूक के खिलाफ जो उसका अमल है, उसके खिलाफ आइए, हमारे साथ एहतजाज में शरीक होइए ताकि इसकी अजर आपको दुनिया भी मिलेगा कि आपने जुल्म के खिलाफ एहतजाज किया है और आखिरत में भी अल्लाह की सरकार से, रसूल की सरकार से और हमारे मासूमीन अलैहिस्सलाम की सरकार से आपको इसका अजर मिलेगा। मैं तमाम दोस्तों से अपील करता हूं कि वो इस सिलसिले में बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और जो कुछ कर सकते हो वो पूरी ताकत के साथ करें।